आखिर एक कफ सिरप जानलेवा कैसे हो सकता है, ये समझना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। किसी सिरप में अगर डाइथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल जैसे केमिकल ज़्यादा हों या दूषित हो तो उसका असर 3 स्टेज में होता है। पहली स्टेज में आमतौर पर 2 दिन तेज़ बुखार और डायरिया की शिकायत। दूसरी स्टेज में बच्चे को यूरिन पास होने में दिक्कत होने लगती है, ब्लड प्रेशर धीरे धीरे बढ़ने लगता है। जबकि तीसरी स्टेज में किडनी फेल होने और पैरालिसिस का रिस्क रहता है। इसके बाद कोमा में जाने से लेकर मौत तक हो सकती है। ऐसे में आपको ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है।